मैंने दरवाजा खोला, कमरा फूलों से भरा हुआ था। बिस्तर सजाया गया था, हर चीज में नई शुरुआत का रंग था। लेकिन मेरे अंदर कोई भी चीज नई नहीं थी। मेरे अंदर सब कुछ पुराना टूट रहा था। मेरी बीवी सामने बैठी थी, सर झुका हुआ। हाथ मेहंदी से भरे हुए, चूड़ियों की हल्की सी आवाज। नए रिश्ते की हिचकिचाहट उसके चेहरे पर साफ थी। उसका क्या कसूर था? कुछ भी नहीं। वो तो अपना घर छोड़कर मेरे नाम के साथ जिंदगी जोड़ने आई थी। मगर मैं उसके सामने बैठा हूँ अभी। अंदर से तुम्हारे पास था। मैंने उसकी तरफ देखा और दिल ने धीरे से तुम्हारा नाम लिया। उस पल मुझे अपने आप से घिनाई। कभी मैंने सुहाग रात तुम्हारे साथ सोची थी। बहुत बार मैं सोचता था, तुम शर्मा कर आंखें झुकाओगी। मैं धीरे से तुमसे बात करूंगा। हम दोनों अपनी औपर सी हंसी में नए रिश्ते की दहलीज पर खड़े होंगे। मैं तुमसे पूछूंगा, तुम हल्का सा मुस्कुराकर हाँ कहोगी। फिर हम पूरी रात बात करेंगे। बचपन, ख्वाब, फ्यूचर, बच्चे, घर, जिंदगी। मैंने इस मंजर को इतनी बार जिया था कि मुझे लगता था ये एक दिन मेरी हकीकत बन जाएगा। मगर उस रात मेरे सामने तुम नहीं थी, और जो थी उसे मैं वो दिल नहीं दे पा रहा था जो सालों पहले तुम्हारे नाम लिख दिया गया था। सुहाग रात थी, मगर रूह उसी की याद में रो रही थी। मेरे पास मेरी बीवी बैठी थी, मगर मेरे अंदर उसकी याद ने कियामत मचा रखी थी। सुहाग रात थी, मगर दिल उसका था। मेरे हाथ किसी और के साथ बंधे थे, मगर मेरी दुआओं का आखिरी नाम आज भी उसी का था। सुहाग रात थी, उस बिस्तर पर बैठा था। आधा उन यादों में जहां वो अब भी मेरी मोहब्बत का आखिरी घर थी। मेरी बीवी ने धीरे से पूछा, पानी पिएंगे? इतना सिंपल सा सवाल था, इतना मासूम, इतना बेगुनाह। मगर उस एक जुमले ने मेरी बरबम्मा चुका दी। क्योंकि उसकी आवाज के पीछे एक हक था, एक उम्मीद थी, एक नया रिश्ता था।
और मेरे पास सिर्फ एक आधा दिल था, जो मैं उसे देना भी चाहता था, मगर दे नहीं पा रहा था। मैंने ग्लास हाथ में लिया, मगर हाथ कांप रहे थे। उसने शायद समझा कि मैं शर्माया हुआ हूँ, उसे क्या पता मैं शर्मिंदा था खुद से, अपनी कमजोरी से, अपनी उस मोहब्बत से, जो निकाह के बाद भी मरने से इनकार कर रही गए। उस रात कमरे में बहुत खामोशी थी, वो खामोशी जो नई शादी के कमरों में अक्सर होती है, मगर हमारी खामोशी अलग थी। उसकी खामोशी हिचकिचाहट की, मेरी खामोशी बर्बाद की। वो नई जिंदगी के तहे आज मैं ढूंढ रही थी। मैं पुरानी मोहब्बत के आखिरी टुकड़े छुपा रहा था। मैंने उसे नॉर्मल करनी शुरू पूछा, थक गई हो, खाने का कुछ खाया, घर वालों की याद आ रही होगी। मैं उससे संभलने की कोशिश कर रहा था, क्योंकि वो मेरी जिम्मेदारी थी, मगर साथ साथ मेरा अंदर मुझे काट रहा था। क्योंकि जिस सॉफ्टनेस से मैं उससे बात कर रहा था, वो सॉफ्टनेस भी पहले तुम्हारे नाम की थी। मुझे लग रहा था जैसे मैं अपनी ही मोहब्बत के बच्चे कुछ टुकड़े किसी और के सामने तमीज से रख रहा हूँ। उस रात जब वो कुछ देर के लिए वॉशरूम में गई, मैं अकेला बिस्तर के कोने पर बैठ गया। फोन निकला, स्क्रीन में खोरी, तुम्हारी छत बहुत नीचे चली गई थी, मगर मैंने ढूंढ ली। आखिरी मैसेज पर उंगली रुक गई। खुश रहना, बस 2 लफ्ज, सिर्फ 2। मगर मेरी पूरी शादी से ज्यादा भारी मैंने स्क्रीन को देखा, और मेरी आंखों से सब कुछ दोस्ती से शुरू हुआ था। एक नॉर्मल सी हेलो, फिर रोज की बात कर आदत, फिर फिक्र, फिर वो हाल जहां तुम मेरी बेस्ट फ्रेंड थी और मैं तुमसे मोहब्बत कर बैठा। ना मैंने प्लान किया था, ना दिल से पूछा था, बस एक दिन अचानक समझ आया। मैं तुम्हारी हर बात का इंतजार करता हूं, तुम्हारी हर मुस्कुराहट से जिंदा हो जाता हूं, और तुम्हारी उदासी मेरे पूरे दिन का रंग छीन लेती है। तब समझ आया बेस्ट फ्रेंड से प्यार हो गया, और मैं कह भी ना सका। दोस्ती टूटने का दर्द इतना था कि दिल को ही चुप करा दिया। बेस्ट फ्रेंड से प्यार हो गया, अब उसकी हर यार में दर्द होता है। हर तू तो मेरा बेस्ट फ्रेंड है, सीने में सीधा उतर जाता है। बेस्ट फ्रेंड से प्यार दागार, और सबसे मुश्किल बात ये थी उसे खोना भी नहीं था, और उसे सिर्फ दोस्त समझना भी मुमकिन नहीं रहा था। तुम मुझे अपनी लव लाइफ बताती थी, किसने तुम्हें टेक्स्ट किया, किस पर थोड़ा क्रश सा लग रहा है, किस बात पर तुम कंफ्यूज हो। मैं सब सुनता था, मशवरा भी देता था, तुम्हें समझाता भी था, कभी कभी तो खुद ही कहता
हाँ वो बंदा अच्छा लग रहा है, तराहे कर सकती हो। और ये कहते वक्त मेरा दिल अंदर से गिरता रहता था। सोचो जिस लड़की को तुम चाहो उसके लिए तुम खुद किसी और का नाम सजेस्ट कर रहे हो। इससे ज्यादा बेवकूफी और इससे ज्यादा मोहब्बत शायद एक साथ नहीं होती। मुझे याद है एक रात तुम बहुत रोई थी, किसी ने तुम्हारा दिल तोड़ दिया था। तुमने फोन पर बस इतना कहा, प्लीज बात करना, बहुत बुरा लग रहा है। मैं पूरी रात